हेलो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में आपका फिर स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक वीडियोकॉन कंपनी की टीवी को रिपेयर करने वाले हैं। इसमें फॉल्ट कुछ ज़्यादा नहीं, सिंपल छोटा सा फॉल्ट है। टीवी सब कुछ ओके है, लेकिन इसमें जो है कि साउंड नहीं आ रही है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ किस कंडीशन में हमारी टीवी है। तो इसको चलिए फिर हम उसके बाद रिपेयर करेंगे। तो उससे पहले आप जो है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए चलते हैं अपने हम वीडियो पे। तो यही हमारे पास जो ये टीवी आपके सामने रखी हुई है, इसे में हमको जो है कि रिपेयर करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हमको इसे चेक कराना पड़ेगा आपको कि किस कंडीशन में है। तो मैं कैमरे को करता हूँ नीचे पे सेट और मैं आपको फिर दिखाता हूँ। ठीक है, तो फिर दोस्तों कैमरा हमारा हो गया है नीचे पर सेट और जो है कि यही रही टीवी आपके सामने। ठीक है, तो मैंने आपको कहा मैं पहले इसको चेक कराऊँगा किस कंडीशन में टीवी है। तो मैं इसको लगाता हूँ पावर में। पावर ये लग गई है, पावर की एलईडी यहाँ पे जल रही है। ठीक है, तो इसको ऑन करना पड़ेगा रिमोट से। मेरा रिमोट, टीवी ऑन हो गई है। ऑन होते ही इसका पावर का एलईडी बंद हो गया है। तो हम जो है कि इसमें कोई प्रोग्राम लगा लेंगे और इसको एवीवी करना होगा ऑडियो वीडियो पे। तो मैं पहले पीछे से इसका आरसी लीड लगा लूँ। ऑडियो वीडियो जैक में लीड जो है लगना ज़रूरी है, तभी तो आवाज़ आएगी। ठीक है, तो ये हमारा जो है कि लीड लग गया है। ये भी मैं इधर से करता हूँ टीवी को, और कोई जो है कि मैं चैनल दूसरा लगा लूँ ताकि कॉपीराइट का कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो अपना इंडियन चैनल डीडी वाला किधर गया, डीडी न्यूज़ वगैरह। तो ठीक है, ये आप देख सकते हैं फिर भी जो है कि आवाज़ नहीं है। अब मैं किसी चैनल पे रोक के दिखा देता हूँ आपको। तो ये लीजिए, ठीक है, कोई न्यूज़ का चैनल है लेकिन ये इसमें भी ऐड आ रहा है। तो ये देख सकते हैं कोई महिला जो पढ़ा रही हैं, लेकिन कोई भी साउंड नहीं है। टीवी से मैं आपको साउंड दिखा देता हूँ। टीवी से भी साउंड जो है कि 90% तक है, लेकिन कोई साउंड नहीं है। इसका कलर प्रॉब्लम है। कलर प्रॉब्लम तो हम यूँ ही दूर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इसकी आवाज़ कहाँ से गई है। तो उसके लिए हमको पलटना पड़ेगा टीवी को, और मैं आपको जैक भी दिखा दूँ कि आरसी जैक हमारा लगा है कि नहीं। तो ये देख सकते हैं 3 आरसी जैक में से हमारा जो है कि 2 जैक लगा हुआ है। यहाँ पे एक ब्लू वाला जो है, वो सॉरी ब्लू है ही नहीं, इसमें जो पीला वाला है वो वीडियो है, रेड वाला जो है ऑडियो है। तो इसको मैं इधर उधर करके देख लेता हूँ, तो इसमें ऑडियो नहीं है। ठीक है, तो इसको हमको चेक कैसे करना है, तो शुरू से देखिए। सबसे पहले कि इसका आप पावर निकाल लें, लेकिन एक दिक्कत होगी। पावर निकालने के बाद फिर आपको ये भी करना पड़ेगा, तभी आपका ऑडियो इन होगा। तो समझ लीजिए मैं पावर निकाल के ये भी करके रखा हुआ हूँ, लेकिन आप चलती कंडीशन में ऐसा ना करें, थोड़ा सा आपको दिक्कत ज़रूर होगा। तो ये देखिए जो है कि मैंने टीवी को इस कंडीशन में ऑन करके रखा हुआ है। ठीक है, तो थोड़ा सा मैं आपको करीब से दिखाने का प्रयास करता हूँ। तो फिर दोस्तों ये रहा जो है कि सर्किट आपके सामने है। ठीक है, तो दोस्तों स्टैंड ना होने की वजह से थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा। तो अपना ये सब जुगाड़ वाला स्टैंड है, जब जिस तरह चल रहा है अभी चलने दीजिए, सब आपकी कृपा होगी तो सब हो जाएगा नया। तो आइए हम इसको चेक करते हैं। तो सबसे पहले हमको जो है कि आईसी पे सप्लाई चेक करनी होगी, और हमको एक अलग से साउंड लगाना पड़ेगा, क्योंकि हमने साउंड का जैक निकाल दिया है और टीवी हमारी ऑडियो वीडियो पे चल रही है इसमें। तो ये मेरा साउंड है, ये साउंड का वायर है। ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पे इसको जोड़ लेता हूँ साउंड की जैक में। तो स्पीकर भी हमारा सही है, ये देख सकते हैं, क्योंकि अगर स्पीकर ख़राब होता तो इस साउंड हमारे दूसरे साउंड पे आवाज़ आ गई होती। तो इस समय भी हमारी आवाज़ नहीं आई है, हमारी नहीं टीवी की नहीं आई है। ठीक है,
तो हमने मीटर को 20 वोल्ट पे सेट किया, थोड़ा सा मिट्टी जम गई, धूल। तो फिर इसको हम रखते हैं ग्राउंड पे। तो फिर दोस्तों बीच में कस्टमर आने जाने की वजह से थोड़ा सा दिक्कत, तो चलिए हम चेक करते हैं पहले सप्लाई को। तो आईसी पे हम सप्लाई चेक करते हैं। तो फिर दोस्तों ये जो है कि किसी भी पॉइंट पे कोई सप्लाई हमको जो है कि नहीं मिल पा रही है, इस आईसी को सप्लाई मिल ही नहीं रही है दोस्तों। तो सबसे पहले जो है कि आईसी बदलने से पहले आप सप्लाई को ज़रूर चेक करें। तो देख सकते हैं यहाँ पे सप्लाई है ही नहीं, और यहाँ पे ये जो जंपर लगा है यहाँ से यहाँ पे, इस जंपर के माध्यम से ही सप्लाई को यहाँ पे लाया गया है। तो ये देख सकते हैं जो है कि यहाँ पे 15-16 वोल्ट की सप्लाई होनी चाहिए, लेकिन जो है कि पॉइंट में जो है कि हमको वोल्टेज दिख रहा है। तो आगे ट्रैक मिलाते हुए हम जाएंगे, तो यहाँ से होते हुए ये ट्रैक मेन कैपेसिटर पे यहाँ पे गया एक, और इस कैपेसिटर से होते हुए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा है, और इस रेजिस्टेंस से यहाँ पे सप्लाई आई है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे हमको 15 वोल्ट की सप्लाई जो है कि 14.96 पॉइंट हमको जो है कि मिल रहा है वोल्टेज। तो ये ठीक है वोल्टेज, लेकिन यहाँ हमको इस रेजिस्टेंस से इस तरफ सप्लाई हमको नहीं मिल रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक रेजिस्टेंस जंपर करा के देख सकते हैं। तो रेजिस्टेंस मैं एक ले लेता हूँ अपना, एक 4.7 ओम का रेजिस्टेंस पहले एक यूज कर लूँ, हो सकता है नीचे का रेजिस्टेंस ख़राब हो गया हो। तो टीवी चल रही है दोस्तों, थोड़ा सा सतर्क होके आप काम करें, काफ़ी रिस्क है ये सब काम। तो मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ पहले, ताकि सोल्डर हमारा तुरंत हो जाए। इसको मैंने इस पॉइंट पे जोड़ा, दूसरा इस तरफ। दोस्तों देखते हैं, तो आपने देखा इसको जो है कि यहाँ पे जोड़ने से ही हमारी आवाज़ आ गई है, सॉरी टीवी की आवाज़ आ गई है, ये देख सकते हैं आप। तो ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं किस नंबर का वहाँ पे रेजिस्टेंस लगा है, उसी नंबर का हमको लगाना पड़ेगा। और भी चेक भी करना पड़ेगा रेजिस्टेंस हमारा ख़राब है, क्या हुआ है, कैसे हुआ है, सब अभी देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले पावर को अब निकाल लें। अब हमारा फॉल्ट जो है क्लियर हो चुका है। यहाँ से साउंड की वायर को मैं हटा लेता हूँ। यहाँ पे ये पावर का जैक पलटने में बार बार दिक्कत कर रहा है। तो यहाँ पे ये जो है दोस्तों ये रेजिस्टेंस लगा है। तो ये आप देख सकते हैं, ये रेजिस्टेंस का एक पिन जो है कि जंग लग के बाहर टूट गया है, ये देख सकते हैं आप। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ किस नंबर का ये रेजिस्टेंस है। दोस्तों ये हमारा पीला बैगनी सिल्वर जो है कि रेजिस्टेंस कलर कोड है, इसको हमको इसका नंबर निकालना पड़ेगा। तो जो है कि इसका नंबर हो जाएगा 4.7 ओम। ठीक है, रेजिस्टेंस का नंबर निकालने में आपको भी दिक्कत होती है, तो आप जो है कि रेजिस्टेंस कलर कोड का यूज़ करके जो है कि आसानी से नंबर निकाल सकते हैं। तो मैं दोबारा सा मतलब इस रेजिस्टेंस को लगाने जा रहा हूँ। इसी में थोड़ा सा ये रांगा जो है पकड़ नहीं रहा है, तो इसको हमको जो है कि स्क्रैच कर लेना पड़ेगा अपनी ब्लेड से, जो है कि इसका कार्बन जो है कि साफ़ हो जाए, तो ये रांगा पकड़ लेगा। ठीक है दोस्तों, ये भी फॉल्ट जो है कि हमारा मात्र 0 रुपये में सही हो गया है। तो अभी सही कहाँ हुआ है, अभी तो हमको इसको लगा के चेक करना भाई, हो सकता है 2 रुपये लग जाए। तो चलिए चेक करते हैं। अभी पहले इसको लगाना पड़ेगा, और रेजिस्टेंस को मैंने चेक नहीं किया है, तो मैं चेक भी कर लेता हूँ। तो मीटर को मैं कंटिन्यूटी पे रख के या अभी 200 ओम पे इसको रख के चेक कर लेता हूँ कितने ओम की रीडिंग आती है, आप खुद देख लीजिए।
ये जो है कि 1 ओम में जो हमारी रीडिंग आ रही है, तो सिल्वर का हो सकता है रेजिस्टेंस अलग हो। तो दोस्तों थोड़ा मुझे कलर कोडिंग निकालने में दिक्कत होती है, तो मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ कितना नंबर है इसका। तो फिर दोस्तों मैंने भी रेजिस्टेंस का नंबर जो है निकाला अपने एप्लीकेशन से। तो इसका नंबर जो है कि 4.7 ओम नहीं बल्कि 0.47 ओम है, मतलब 1 ओम से भी ये कम का है। तो ठीक है, हमने 4.7 ओम का लगाया था, लेकिन हमारा जो है कि चेक हो गया है। तो इसको हम लगा लेते हैं यहाँ पे। रेजिस्टेंस का नंबर निकालने के लिए दोस्तों इसको जो है कि पढ़ना पड़ता है, इसकी कलर कोडिंग जो है कि सारे रंग को याद करना पड़ता है, तो मुझे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट, पापा से सीखना पड़ेगा। तो जो है कि एप्लीकेशन से काम हो जाता है, उतना जो है कि याद करने की कोई दिक्कत नहीं है, सब हो जाएगा धीरे धीरे। दोस्तों ये लग गया है हमारा रेजिस्टेंस, यहाँ पे हमने लगा लिया, सोल्डिंग अच्छी तरह से कर ली है। तो हम अब चेक करते हैं इसकी स्पीकर को। अब यहाँ पे सारे जैक को सही से लगा लें, जिसमें का जो जैक हो वहीं लगाएं। तो फिर दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप सब ज़रूर बताएं। तो ये सारे जैक लग गए हैं जो है कि। अब मैं डिस्प्ले को पलट लेता हूँ। तो ये रहा डिस्प्ले आपके सामने। तो इसको मैं लगाता हूँ पावर में और करता हूँ रिमोट से टीवी को ऑन। तो ये रहा रिमोट, तो टीवी ऑन हो गई है। अभी दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम आ रहा है इसकी कलर की, तो इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे फ़िलहाल। लेकिन हमको जो है साउंड का समस्या था, वो समस्या हमारी सॉल्व हो गई है, तो ये भी कर लेते हैं हम। तो ये भी का हमारा जो पीछे जैक है आरसी जैक, वो अभी नहीं लगा है, क्योंकि हमने चेक करते समय इसको फिर निकाल दिया था बाद में। तो इसको लगा लेते हैं। तो ये हमारा जो है कि वीडियो आ चुका है। Do you want to go? Let me see. तो फिर दोस्तों इसका ये साउंड आ चुका है, लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है कलर की। तो इसको तो जो है कि कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत सारी वीडियो में जो है कि ये हो चुका है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ इसके लिए अलग से छोटा सा वीडियो बना दूँ, ठीक है। और जो है कि मैं अभी इस प्रेजेंट टाइम में इसको मैं सही करके आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास एक छोटा सा जुगाड़ अपना है, तो मैं इसको सही करने का प्रयास करता हूँ। तो वीडियो निकाल के सही करते हैं। तो ब्लू बैक शायद इसका ऑन नहीं है, ये देखने के लिए हमको इसका ब्लू बैक ऑन करना पड़ेगा, तब जाके अच्छी तरह से ये हो जाएगा। इसका ब्लू बैक किधर गया, ब्लू स्क्रीन ऑफ है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये किस तरह की पिक्चर आ रही है। रेड पूरा जो है कि पूरा इसको ब्लू होना चाहिए, लेकिन पूरा रेड आ रहा है। तो ये देख सकते हैं आप। थोड़ा सा मैं और ऊपर उठाने का प्रयास करता हूँ, तो ठीक है, ये देख सकते हैं। अब मैं इसको सही करने वाला हूँ। तो मेरे पास एक छोटा सा जुगाड़ है, अभी मैं इसको सही करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये सही हो गया, पूरा ब्लू हो गया। इसका कलर भी अब जो है कि बिल्कुल परफेक्ट आएगा। ये देख सकते हैं कलर भी बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है, ठीक है। दोस्तों कैसा लगा वीडियो आप सब ज़रूर बताएं। और वीडियो हमारा शायद कैंसिल हो गया, जो हम कलर पे बनाने वाले थे जल्दीबाजी के चक्कर में, लेकिन मैं फिर बना सकता हूँ वीडियो, क्योंकि अभी फॉल्ट जो है कुछ देर बाद इसमें फिर आ जाएगा। अगर स्पीकर के संपर्क में जो है कि अब कहीं से मैग्नेटिक फील्ड के संपर्क में आएगा ये टीवी हमारा, तो फिर से वही फॉल्ट इसमें दोबारा आ जाएगा। तो कुछ देर बाद अभी हम इसको बंद करके चालू करेंगे। तो हालांकि अभी तो सही चलेगा, लेकिन जहाँ इस स्पीकर के कांटेक्ट में आएगा, ये संपर्क में जहाँ आया तुरंत फिर उसी तरह हो जाएगा। तो उसके लिए हमको इसको रिपेयर करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना रहा हूँ, जिस वीडियो का लिंक मैं आपको इस डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं।
नहीं तो आप सब्सक्राइब किए हैं तो वहाँ से आपको जो है कि नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो फिर दोस्तों कैसा लगा वीडियो ज़रूर आप बताएं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, धन्यवाद।